दोस्तों फाइनली हम कटरा रेलवे स्टेशन पहुंच चुके हैं और कटरा रेलवे स्टेशन का एक प्यारा सा नज़ारा मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। जय माता दी, प्यार से बोलिएगा जय माता दी। कटरा रेलवे स्टेशन में आप सबका स्वागत है और ताज़ा अपडेट्स श्री माता वैष्णो देवी के लिए बने रहिए हमारे साथ। प्यार से बोलिएगा जय माता दी।